दोस्तों इस गर्मी में एसी काफी मददगार साबित हो रहा है और यही एसी जब फट जाता है तो आपके घर को पूरी तरह बर्बाद कर देता है। और आज के समय एसी फटने के काफी केसेस सामने आ रही है। कई बार तो एक एसी फटने के कारण पूरी बिल्डिंग ही खराब हो जाती है। अब सवाल ये आता है कि इतने सारे एसी आखिर फट क्यों रहे हैं। दरअसल इस साल की गर्मी 50 डिग्री सेल्सियस के पार हो रही है और लोगों को चाहिए घर के अंदर 16 डिग्री टेम्परेचर। अब एसी को ये काम 16 से 20 घंटे तक करना पड़ रहा है। अब ये एसी जो हमारे कलेजे को ठंडक पहुँचाते हैं, ये एसी काम करते हैं कंप्रेसर से और इसके पिछले हिस्से में धूल मिट्टी जम के बैठ जाती है, जिससे एसी की सांसें फूल जाती है और ये ज्यादा ओवरलोड होने की वजह से हीट होकर फटने लगता है।